हेलो नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल कुलदीप गुप्ता में आपका हार्दिक स्वागत है। देखिए आज जो है सर्विसेज हो रही है श्यामसंस वर्कशॉप में। ये देखिए अब एक एक्सट्रीम बाइक खुली हुई है, इसके सॉकर्स लीक हो गए इसलिए सॉकर भरे जा रहे हैं। और ये गाड़ी 2 रैंप पे गाड़ी में लगी है, इस पर इनकी सर्विस हो रही है। तो ये देखिए हम यहाँ पे बैठते हैं, ये हमारा सिस्टम है। इस तरह हमारे यूट्यूब की जो वीडियो है वही चल रही है। ये प्रिंटर वगैरह रखा हुआ है यहाँ पे, ये वाटर कूलर लगा हुआ है पानी पीने के लिए। और यहाँ पे देखिए इस तरह से जो है सॉकर बन रहे हैं एक्सट्रीम के। और ये एक्सट्रीम 160 आ रहा है, इसके सॉकर लीकेज हो गए हैं और जो इसके सॉकर भरे जा रहे हैं, इसके सॉकर थे जो लीक करने लगे थे, यहाँ पे सॉकर सील पड़ेगी तब ये सही होंगे। यहाँ देखिए, और ये हमारे बड़े भाई हेड मिस्त्री महेश जी हैं, ये इस गाड़ी की रिपेयरिंग कर रहे हैं। इसे जो है एकदम जेन्युइन करके सही करेंगे इसे। इसमें जो है थोड़ा ही टाइम लगेगा, यहाँ पे सॉकर लीक कर रहा था इसलिए बिल्कुल सही कर देंगे ये। और ये हमारे भाई है धीरज गुप्ता जी, इस सुपर स्प्लेंडर का इंजन इन्होंने खोला हुआ है। देखिए इन्हें भी ये ओपन करके सही करेंगे ये। और यहाँ पे 2 सर्विसेज हो रही हैं। ये HF डीलक्स की सर्विस हो रही है और ये हीरो होंडा स्प्लेंडर प्लस इसकी भी सर्विस हो रही है। ये हमारे भाई है अर्जुन जी, सर्विसेज कर रहे हैं। अर्जुन भाई क्या कर रहे हैं आप, इसमें कुछ बताएंगे? अच्छा, इसमें क्या क्या कितना टाइम लगेगा सर्विस होने में, क्या क्या होगा? 1 से 1.5 घंटा आ जाएगा, इसमें टाइम भी होगा, सर्विस भी होगी, पल्ला वगैरह सब खोलेगा इसका। अच्छा, और क्या होगा? और सर्विस होगी। अच्छा ठीक है। तो एक सर्विस में कितना टाइम लगा देते हो आप लोग? जल्दी भी सर्विस आ जाती हो जाती है, 2 घंटा लग जाता है। अच्छा, इसका चैम्बर भी खोलेंगे क्या? खुलेगा, चैम्बर भी और ये बाइक सुपर स्प्लेंडर की सर्विस होने को आई, इसकी अभी सर्विस होगी। विपन बड़ा धुंधर। अब ये बाइक जो है धुलने के लिए जा रही है, धुलने के बाद इसकी सर्विस होगी। हाँ, अभी ये वॉशिंग होगी इस गाड़ी की, उसके बाद सर्विसिंग होगी। ये देखिए हमारे विपिन भाई ये गाड़ी ले जा रहे हैं अंदर धोने के लिए। ये देखिए गाड़ी जो है सर्विसिंग होने के लिए वॉशिंग के लिए जा रही है। वॉशिंग में खड़ी हो गई है, थोड़ी देर बाद धुली जाएगी। अभी ये गर्म है गाड़ी। ठीक है। अभी सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। चलिए दोस्तों, नमस्कार, बहुत ही धन्यवाद। हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक और कमेंट करें, इससे जो है नमस्कार, मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ टेक्निकल कुलदीप गुप्ता। आइए हम आपको एक दिखा रहे हैं हीरो की स्प्लेंडर एक्सटेक गाड़ी। भाई है कस्टमर अंकित जी, इन्होंने हमें गाड़ी कवर मिलेगा, एक जाल भी मिलेगा, ये देखिए। और इसकी जो है माइलेज बहुत ही बढ़िया है। सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे YouTube चैनल टेक्निकल कुलदीप गुप्ता 143 को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय। बहुत बहुत धन्यवाद सभी लोगों का सपोर्ट करने के लिए।